जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल पाक बर्ड जोन। उम्मीद है आप सब दोस्त खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे। ले जी आज फिर आपके लिए एक नई इन्फॉर्मेटिव अल्हम्दुलिल्लाह एक नई वीडियो लेके आए हैं। और जो दोस्त नए हैं चैनल पर उनसे ये रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब किया करें और वीडियोस को ग्रुप के अंदर शेयर किया करें। छोटी वीडियो होती है वो हमारी। और मौसम माशाल्लाह लाहौर का बहुत ज़बरदस्त है, फुल धूप निकली हुई है, सुबह सुबह का टाइम है। तो अपने मुर्गियों को कबूतरों को दाने पाने का टाइम है। तो मैंने कहा चलें जो चीज़ें हम अपने बर्ड्स के ऊपर अप्लाई करते हैं तो वो आपके साथ शेयर कर ली जाएँ, ठीक है। आपको जैसा कि दोस्तों पता है कि ब्रीडिंग सीज़न चल रहा है और माशाल्लाह ब्रीड आ भी रही है। माशाल्लाह मेरे पास भी बड़ी अच्छी माशाल्लाह ब्रीड आ रही है, बच्चों की ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो रही है। मुर्गियों के अंडे भी माशाल्लाह आ रहे हैं। अभी आज आपको दिखाऊँगा अंडे, अभी उठाते हैं उनके अंडे। तो मैं सिर्फ आपको एक ये बताना चाहता हूँ, बड़े बड़े अच्छे मल्टीविटामिन हैं, कैल्शियम है, मिनरल्स हैं, मार्केट में मौजूद हैं, हमारी शॉप पर भी मौजूद हैं। तो कई दोस्त ऐसे हैं जो अफोर्ड नहीं कर सकते, इंपोर्टेड चीज़ अफोर्ड नहीं कर सकते, तो वो पाकिस्तानी कंपनीज़ की भी बहुत बहुत अच्छी प्रोडक्ट हैं, उस पर रिलाई कर सकते हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि मेरे पास इंपोर्टेड चीज़ है तो मैं इंपोर्टेड चीज़ें ही हर टाइम डालूँ। अब ये जैसा कि आपको मैं बताना चाहता हूँ, ये वीटा पाउडर लिक्विड है एवियन पर्क का, ठीक है। इकनॉमिकल प्राइस है, कमाल का रिज़ल्ट है। मैंने पिछले महीने से यूज़ कर रहा हूँ मैं बीच में हफ्ते में 1-2 दिन ये इसको यूज़ लाजमी करता हूँ, ठीक है। एवियन पर्क वीटा पावर लिक्विड, इसके अंदर विटामिन हैं, मिनरल्स हैं, ठीक है जी। ये देख लें, प्रोटीन है इसके अंदर, अमाइनो एसिड है, विटामिन हैं, अंडों वाली मुर्गियों के लिए बेहतरीन है, छोटे चूज़ों के लिए, पैदावार बढ़ाने के लिए बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। उनकी ग्रोथ में बड़ा काम देती है, अंडों का साइज़ अच्छा करती है, ताकत देती है, ठीक है जी। बड़ी ही मुनासिब इसकी प्राइस है, 350 रुपये का ये पैकेट है, बोतल है 350 की। इंशाल्लाह ताला जो हमसे लेगा या जो आप पहले कोशिश किया करें कि आपके जो घर के करीब मेडिकल ये वेटनरी स्टोर है या परिंदों की तोतों की दुकानें वहाँ से मिल जाए तो वो ज़्यादा बेहतर है। क्योंकि आप हमसे मंगवाएंगे, हम आपको ये देंगे, साथ आपको पता है कार्गो का ख़र्चा लगेगा। तो कोशिश करेंगे अपने करीबी वेटनरी स्टोर से लें ताकि आपके कार्गो के पैसे सेव हों। अगर नहीं मिलता इन केस तो फिर ज़रूर हमसे रब्ता करें, ठीक है। उसके अलावा इसकी प्राइस है 350। इंशाल्लाह ताला आपको स्पेशल डिस्काउंट के ऊपर मैं ये 300 में दूंगा, ठीक है। तो अब चलते हैं, इसको अप्लाई कैसे करना है। ये इसके अंदर से बोतल निकलती है, ठीक है जी। तो ये मेरा इधर पानी बना हुआ है, ठीक है जी। अभी ये पानी है, इसके अंदर मैं आपको दिखाता हूँ। हमने इसको अच्छी तरह पहले हिला लेना ताकि जो नीचे चीज़ बैठी हुई है वो निकल जाए। अच्छी तरह हिला के और ये रेड कलर का, ठीक है जी। 1 2 3 4 5 और ये 6। मैंने 6 ढक्कन इसलिए डाले कि मेरा पानी ज़्यादा लगता है, मैंने उस हिसाब से डाला। आपने 1 लीटर पानी के अंदर 1 ढक्कन इसका ये डालना है, 1 लीटर पानी के अंदर, ठीक है जी। ये देखें इसका कलर पानी का कैसा हो गया। अभी इसको मिक्स करेंगे तो ये चेंज हो जाएगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ जो इसका रिज़ल्ट आ रहा है। माशाल्लाह अंडों की पोजीशन आपको दिखाते हैं। ले दोस्तों माशाल्लाह ये मेरी हैंड्स हैं, लूमन ब्राउन इनकी ये किस्म है। तो ये देखें माशाल्लाह, एक उठाओ जी, एक अंडा ये पड़ा हुआ है, ठीक है जी। और इसके नीचे देखते हैं, माशाल्लाह जी माशाल्लाह 2 और ये 3 अंडे जी। 5 मुर्गियां, अभी 3 अंडे आए हैं। उम्मीद है कि शाम तक 2 अंडे और भी आ जाएंगे क्योंकि 2 मुर्गियां वो शाम को देती है। माशाल्लाह अंडों का साइज़ चेक करें, ठीक है जी। और माशाल्लाह अब ये जाएंगे, सुबह नीचे जाएंगे, नाश्ता करेंगे और इसको अंडों को एंजॉय करेंगे। इधर लेके आए धूप में, ज़रा साइज़ दिखाएं। देने दोस्तों साइज़ चेक करें माशाल्लाह अंडों का, ठीक है जी। तो अभी नाश्ते का भी टाइम हो गया, यही अंडे चल के फ्राई करके, हाफ़ फ्राई करके खाते हैं और मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। दुआओं में याद रखिएगा और वीडियो अच्छी लगे करे तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।